बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान सैयद मसूद गद्देज़ी मीडिया के प्रोग्राम बाखबर कश्मीर से हाज़िर हूँ और आज आपको फिर ये आगाह करना चाहूँगा कि मुल्क भर चूँकि शदीद गर्मी की लपेट में है। आज़ाद कश्मीर के अक्सर इलाके भी शदीद गर्मी की लपेट में है, लेकिन पानियोला, रावलाकोट, बाघ, हवेली और सदनोती के इलाके में, इन इलाकों में आज शाम को फिर तेज़ हवाओं और गिरज चमक के साथ बारिश हुई, जिससे मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया।